अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। मेरे मोहतरम अज़ीज़ भाइयों और दोस्तों, हमारे यहाँ एक चीज़ बहुत ज़्यादा मशहूर है जो हदीस कुदसी के तौर पर पेश की जाती है कि जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है लौलाका लमा खलक़तुल अफ़लाक। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप ना होते तो ये ज़मीन और आसमान को हम पैदा ना करते हैं। यानी ये ज़मीन आसमान जो यूनिवर्स पैदा की गई है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पैदा की गई है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना होते तो ये ज़मीन और आसमान नहीं अल्लाह ताला बनाता। इस तरह की जो रिवायत है इस पे मुहद्दिसीन अहले इल्म का इजमा है कि ये रिवायत मौजू यानी मनगढ़ंत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये जो अल्फाज हैं ये साबित नहीं है। इसे आप इसलिए हदीस कुदसी ना कहें, यानी ये जो रिवायत है मरदूद है, ज़ईफ़ है, मौजू है, मनगढ़ंत। जबकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में साफ़ तौर पर फरमाया कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। हमने नहीं पैदा किया जिन्नात और इंसानों को मगर अपनी ही इबादत के लिए। इसी तरह और भी बहुत सी आयतें हैं कुरान में। जो ज़िंदगी और मौत अल्लाह ने पैदा करी है ये क्या है, ताकि हमें जान सके कि अमल में कौन अच्छा है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। ठीक है, तो इसीलिए ये कहना कि ये हदीस में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर मुझे ना पैदा करना होता तो ज़मीन आसमान पैदा ना होते। हालांकि ये जो ज़मीन आसमान है ये इंसानों ही के लिए पैदा की गई है। ये जो जिन्नात है और इंसान अल्लाह ताला के लिए पैदा किए गए हैं, उसकी इबादत के लिए। और दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं, सारा सिस्टम है, ये इंसानों के लिए पैदा किया गया है। ये कहना कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सिर्फ पैदा की गई है, तो ये चीज़ अल्लाह के रसूल से साबित नहीं है, ना कुरान से ये चीज़ साबित है। अगर आपको इस तरह की कोई सही सनद या सही हदीस आपको मिले तो मुझे ज़रूर बताएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फ़जीलत है वो तो सबके सामने खुली हुई है, कोई ढकी छिपी चीज़ नहीं है। लेकिन हम मनगढ़ंत और ज़ईफ़ और मौजू रिवायत से कोई फ़जीलत साबित नहीं करना चाहते हैं। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन व मा अलैना इल्लल बलाग।